يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتدمين بدأت ببسم الله الروم به اهتدت إلى كشف أسراره بباطنه انتوت رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين میرے نہایت ہی قابل احترام بزرگوں اور دوستوں اور دینی بھائیوں اللہ رب العزت و جلال نے جس دین اور جس مذہب اور جس شریعت سے ہمیں وابستہ فرمایا ہے وہ شریعت وہ دین وہ مذہب آسمان کے نیچے سب سے زیادہ صحیح اور حق مذہب ہے جب آسمان کے نیچے سب سے بڑا مذہب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے تو اس مذہب والوں کے بھی ذمہ داریاں بڑی ہوتی ہیں اس کے تقاضے بڑے ہوتے ہیں جو آدمی اتنی بڑی چیز سے منسلک ہوتا ہے وابستہ ہوتا ہے جڑا ہوا ہوتا ہے اس بڑے چیز کی بڑائی کی وجہ سے اس کی ذمہ داریاں اور بڑھ جاتی ہیں بس اسی ذمہ داریوں کو سامنے رکھ کر کے ہمیں اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا ہے کیا ہم اس مذہب کی جو ذمہ داریاں ہم پر عائد ہوتی ہیں کیا ہم 100% ان ذمہ داریوں کو اپنی ضرورت سمجھ کر کے ادا کر رہے ہیں یا نہیں اس لیے کہ ہم مسلمان بنانے میں پیدا ہو مسلمان کس کو کہا جاتا ہے جو زبان سے کہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دل کے اقرار کے ساتھ یہ ہے ہمارا ہمارے رب کا ایگریمنٹ اور ہمارا اور ہمارے رب کے درمیان کا معاہدہ انسان جب کسی بڑی کمپنی میں لگنے جاتا ہے یا بڑی کمپنی کی خدمت انجام دینا چاہتا ہے جو پورے دنیا عالمی لیول کی کمپنی ہے تو اس کے اصول اور ضابطے بھی اس میں بڑے ہوتے ہیں اس کی ہر چیز بڑی ہوتی ہے صرف نام بڑا ہونا یہ کافی نہیں ہے بلکہ اس کے تقاضے اس کی ضروریات اس کے ذمہ داریاں یہ بھی بہت بڑی ہوتی ہیں چنانچہ اللہ رب العزت و جلال کے درمیان ہمارے درمیان یہ معاہدہ ہوا کیا معاہدہ
क्या मतलब इसका? इसका मतलब यह है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह ही माबूद है। क्या मतलब इसका? इसका मतलब यह है कि हम रूए जमीन पर जो भी काम करेंगे वो काम हम अपने रब के बताए हुए तरीके के मुताबिक करेंगे, चाहे वो काम इबादत से ताल्लुक रखता हो, चाहे वो काम आयत से ताल्लुक रखता हो, चाहे वो काम मुआशरत से ताल्लुक रखता हो, चाहे वो काम लेन देन से ताल्लुक रखता हो, जिंदगी के 24 घंटे के किसी भी शोबे से वो काम मुताल्लिक है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल के उस काम को करने में हम ये देखेंगे कि मेरा रब मेरे इस काम को किस अंदाज से करने को मुझे कहता है, मैं वो काम उस अंदाज से अंजाम दूँ। ये हुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल का मुआहदा। अब एक इंसान है, उसको कहा जाता है कि भाई आप एक काम करो। अब उस आदमी को वो काम करने के लिए अगर पहले से उसने देखा नहीं है तो थोड़ी दुश्वारी पैदा होती है। तो आने वाला जुमला का मोहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह हुक्म देंगे करके बताएंगे नहीं, मेरा नबी आपको करके बताएगा कि 24 घंटे की जिंदगी के तकाजों को किस तरह अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक पूरा किया जाए। गोया अल्लाह के नबी की जात हमारे लिए नमूना है, अल्लाह का हुक्म मानना है। अब इस हुक्म को कैसे पूरा किया जाए? नबी अलैहिस्सलाम ने हमें करके बता कर गए हैं कि भाई इस तरह से हमें जिंदगी गुजारी। अब मसला यह है अल्लाह ताला सीधे तो कह देते हैं कि भाई आप काम करो, तो हो सकता हर आदमी अपने सोच से उसको अलग अलग समझता। अल्लाह ताला कहते हैं कि नमाज पढ़ो, अल्लाह पढ़ के तो दिखाने वाले नहीं हैं, तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। अल्लाह ताला ने कहा कि देखो सबकी ज़हनियत अलग है, कोई काम का हुक्म दिया जाता है तो हर एक अपने ज़हन से, कोई बहुत ज़्यादा शार्प ज़हन होता है और बहुत चालाकी से करता है, कोई कम ज़हन होता है वो थोड़ा धोखा मोखा खा के काम करता है। अल्लाह ताला ने कहा कि आप इसके बारे में बेफिक्र रहो, हम हमारे नबी को भेजेंगे, आप धीमे से आप फरिश्ते को भेजेंगे नहीं। अगर फरिश्ते को भेजते तो हमको ये एतराज़ का हक था, कुफ्फार मुशरिकीन एतराज़ करते, क्या फरिश्ते को देखना है, उनसे तो गुनाह होता ही नहीं है। ऐसे मसला अपने ऐसे यानी हम इंसानों में से अल्लाह ताला ने नबी को माना है, हाँ अल्लाह ताला ने उनकी ज़ात को मासूम बनाया, ये उनके खुसूसियत हज़रत अंबिया ने, अंबिया के अलावा पूरे ज़मीन पर कोई मखलूक नहीं है जिसके ऊपर मासूमियत का इत्तला। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी अपने सामने रखें, आप अलैहिस्सलाम पैदा हुए मक्का मुकर्रमा में, आप किस वक्त पैदा हुए मैं मुख्तसर कहता जा रहा हूँ, तफसील बहुत वक्त उसकी इजाज़त नहीं देता, सिर्फ एक तफसील जो है तफहीम के तौर पर कह रहा हूँ, मुझे जो बात कहनी है। सर आप मक्का में पैदा हुए, जब पैदा हुए आपके बाप का साया सर से उठा हुआ, आपके दुनिया में आने से पहले ही अल्लाह ताला ने आपके बाप को उठा लिया, फिर आपकी उम्र 6-5 साल की 6 साल की हुई, आपके वालिदा के 10-17 को भी आपके ऊपर से उठा लिया, फिर आप अपने दादा की परवरिश में, दादा भी 8 साल की उम्र में दादा का साया भी तकरीबन गया। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए जिसको सारी इंसानियत के लिए कयामत की सुबह तक हिदायत के तरीके को बताने के लिए मबूस किया था, रसूल बना करके भेजा गया था, उस ज़ात के बचपन का हालात है, उस ज़ात की बचपन की ज़िंदगी को देखेंगे हम दंग रह जाते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह सुभान व तआला ने कैसे हालात शुरू से लाए। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम के दादा की परवरिश के बाद दादा चले गए, उन्होंने अपने बेटे को वसीयत करके गए, बेटे ने यानी हुजूर के चचा ने आपकी सरपरस्ती पर 40 साल तक यही ज़िंदगी गुजरी। कितने साल? 63 साल की उम्र में आप अलैहिस्सलाम दुनिया से पर्दा फरमा गए, तो आपकी पूरी ज़िंदगी में से 40 साल जो ज़िंदगी है वो मक्का में गुजरी। 40 साल के बाद आपको हुक्म हुआ, इसका हुक्म हुआ
اسلام کی دعوت آپ کو ظاہری اعتبار سے نبی کی نبوت کی دی گئی اور آپ غار حرا میں تھے، تو لمبی چوڑی تفصیلات ہیں، آپ کو حکم دیا گیا، آپ اپنے رشتہ داروں کو توحید کی دعوت دی، پھر آپ نکلے، وہ پوری تفصیلات ہیں۔ کہنے کا خلاصہ یہ ہے کہ 40 سال تک آپ وہاں رہے، اس کے بعد آپ کی زندگی کتنی باقی نہیں کہ 60 سال میں آپ دنیا سے چلے گئے تو کتنے سال باقی رہ گئے؟ صرف 23 سال۔ کتنے سال؟ صرف 23 سال۔ اس 23 سال میں آپ علیہ السلام کو وہ پیغام امت تک پہنچانا تھا جو قیامت کی صبح تک کے آنے والے انسانوں کے لیے راہ راست اور ہدایت تھا۔ اس میں 13 سال کہاں گئے؟ مکہ مکرمہ میں گئے، اور 10 سال مدینہ۔ اب مکہ مکرمہ کے حالات اگر دیکھیں گے تو آپ علیہ السلام کی یہ حالات کی طرف میں اشارہ اس لیے کر رہا ہوں کہ ہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ مجھ پر آنے والے حالات سب سے بڑے ہوئے، جس کو ساری جہاں کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے مبعوث کیا، جس کو رسول بنا کر کے بھیجا، اس کی زندگی کا ہم مطالعہ کریں تو کیا کسی ایمان والے کو یہ حق ہو سکتا ہے کہ اس مصیبت سے بڑی میری مصیبت ہے، اس پریشانی سے بڑی میری پریشانی ہے؟ نہیں، بلکہ تسلی کا سامان ملتا ہے۔ اور یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو دنیا کے اندر آزمائش کے لیے بھیجا ہے، آسائش کے لیے نہیں بھیجا۔ اس لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے دو ٹوک الفاظ میں اعلان کیا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ ایسا نہیں کہا ہم امتحان نہیں، بلکہ تاکید کا لفظ، لام تاکید نون تاکید کا لا کر کے کیا کہا؟ ہم ضرور بھی ضرور تمہیں آزمائیں گے۔ کیسے آزمائیں گے؟ تمہارے مالوں کو کم کر دیں گے، تمہارے سامنے پریشانیاں لائیں گے، تمہارے سامنے اولاد کا نقصان لائیں گے، اور تمہارے گھروں میں تمہاری زندگی کی جو ضروریات ہیں اس میں تنگی پیدا کریں ضرور۔ لیکن آگے کیا فرمایا؟ جو آدمی ایسے سارے حالات سے گزرنے کے بعد کیا کہتا ہے کہ اللہ رب العزت کی بلجلال کی طرف سے آئے ہوئے حالات ہیں، میرا اللہ اس حالات کو درست کرے، ہو سکتا ہے یہ حالات میرے لیے اللہ کی مشیت اور مرضی کے اعتبار سے خیر ہوں گے، بس اس پر راضی رہ کر کے کیا کہتا ہے؟ انا للہ وانا الیہ راجعون، اور صبر پہ دامن کو تھام لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا جو حالات میں صبر کرتا ہے، شکوے شکایت نہیں کرتا، جو ایسے جملے نہیں کستا ہمارے اوپر ہی کیوں حالات، ہم مسلمان ہیں کرتے ہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہی بتا دیا ہے کہ دنیا آپ کے لیے بنائی نہیں گئی، کہ دنیا میں آپ کو امتحان کے لیے بٹھایا گیا ہے۔ کوئی بھی طالب علم امتحان میں بیٹھ کر کے آسانی، امتحان میں تو پریشانی ہوئی ہے۔ اس کے بعد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت دی، جنت میں اگر جنا ہے وہ ہمارا حقیقی گھر ہے، وہاں رہنا ہے، اگر وہ کمانا ہے اور وہ پانا ہے تو اس دنیا کی زندگی میں ہمیں اپنی زندگی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عملی طور پر بتا کر کے ہوئے طریقے کے مطابق گزارنا۔ اب دیکھیں، میں کہنے جا رہا تھا بات کہاں سے میں نے شروع کی تھی کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کیوں بھیجا؟ اس لیے بھیجا حکم اللہ کا، اور اس حکم کو پورا کر کے حضور بتائیں۔ اب آپ علیہ السلام والسلام نے اس 23 سال کی زندگی میں ایسے چیزیں بتائی ہمیں کہ بھئی ایک مسلمان کو کس طرح اپنے گھر میں رہنا ہے، بازار میں رہنا ہے، دوستوں کے ساتھ رہنا ہے، پڑوسیوں کے ساتھ رہنا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ رہنا ہے، لین دین کس طرح کرنا ہے، بیماری آئی تو کس طرح اس کو نمٹنا ہے، پریشانی آئی تو اس وقت کیا کرنا ہے، مصیبت آئی تو اس وقت کیا کرنا ہے، دھوکہ ہو جائے اس وقت کیا کرنا ہے، مجھے گھر سے بازار لانے کے لیے جانا ہے اس وقت کیا کرنا ہے، یعنی 24 گھنٹے کی زندگی کی جتنی ضروریات ہیں وہ ساری ضرورتیں کر کر کے بتائی آپ علیہ السلام نے کہ یہ اللہ کا حکم ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو ایسے بتائیں۔ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور پریکٹیکل عملی نمونہ بتایا، جیسے کہ ہمارے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ علم کی 3 قسمیں ہیں۔ کتنی قسمیں؟ علم کی 3 قسمیں، ایک ہے
इल्म-उल-यकीन, हक्कुल-यकीन। क्या मतलब इसका? इल्म-उल-यकीन से मतलब क्या? मैंने कह लिया कि बच्चों आग जलाती है, लेकिन किसी को जलाई हुई देखा हमने किसी को जलता हुआ देखा, सुना हमारे दिल में है, लेकिन देखा? एक दिन ऐसा हुआ इत्तेफाक से आग लग गई, अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए, आग लगी हुई देखा कि जल रहे हैं, तो उसको यकीन आ गया। अब इसके इल्म के दर्जे में इजाफा हो गया, पहले सिर्फ जहन के एतबार से मान लेने तक यकीन था कि आग जलाती है, अब आंखों से देखने के बाद अब आइनुल यकीन हासिल हो गया कि भाई आग जलाती है, लेकिन अभी भी पूरा इल्म हासिल नहीं हुआ। एक दिन ऐसा हुआ कि घर में जो है चूल्हा सिलगा रहा था, गैस सिलगा रहा था, जला रहा था, हाथ जल गए, अब क्या हासिल हुआ? हक्कुल यकीन हासिल हुआ, हकीकत में आग जलाती है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला ने जो इल्म बताया था, जो बातें बताई थी, जिंदगी गुजारने का तरीका बताया था, वो आप अलैहिस्सलाम ने कर करके सहाबा को बताया और करने पर लगवाया। आज हमारा माशरा ऐसा हो गया है कि हमें थोड़ा बहुत दो चार पाने लगते हैं तो हम उस तबके पर उंगली उठाते हैं जिस तबके को हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत अक्दस के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल ने सारे इंसानों ने सुना, और सुन करके छोड़ा नहीं बल्कि कुरान करीम में मुजदा सुनाया, रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة يعني الله کی رضا مندی کا پروانہ سرٹیفیکیٹ دنیا میں اللہ تعالی نے ان کو حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمتہ اللہ علیہ نے عجیب بات لکھی ہے حضرت فرماتے ہیں دیکھو ایمان والوں کو اللہ تعالی کی نعمتیں دیں گے وہ جنت میں نعمتوں کی تکمیل ہوگی جنت میں جانے کے بعد سب دیکھیں گے کیا نعمتیں ہیں اللہ تعالی کی न किसी आंख ने देखा है न किसी कान ने सुना है न किसी के जहन की सतह इतनी है कि उस नियामतों को सोच सके। वहां जाने के बाद अल्लाह ताला पूछेंगे और कुछ चाहिए? अल्लाह सब कुछ है, अभी बाकी है, जो देना है वो देंगे, आखिर में देंगे कि अब कुछ बाकी है, अल्लाह सब मिल गया, अभी आखिरी चीज बाकी है। कहा क्या? मैं तुमसे राजी, आज के बाद कभी नाराज नहीं। यानी रिजाए रब ये वो तोहफा है मोमिनीन के लिए जो जन्नत में सबसे आखिर में दिया जाएगा, उससे बढ़कर कोई तोहफा नहीं है। अल्लाह ताला ने सहाबा को वो तोहफा दुनिया में आता पाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहबत। बहरहाल आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला ने बताए गए तरीके पर जिंदगी गुजारी और गुजार करके सहाबा को गुजारना सिखाया। अब सिखाया तो क्या हुआ? सहाबा की जमात तैयार हुई, सारी दुनिया में फैल करके सहाबा ने लोगों को, अल्लाह के बंदों को, नबी की उम्मतियों को ये पैगाम पहुंचाया कि नबी के बताए हुए तरीके के मुताबिक कैसे हम 24 घंटे की जिंदगी गुजारें। आज हमारे अंदर सबसे बड़ा अलमिया ये है, आज मस्जिदें पहले से ज्यादा है, आज से 25 साल पहले इतनी मस्जिदें नहीं थी, आज से 25 साल पहले इतने सारे दीनी इदारे नहीं थे, इतने दिफाई काम और इस्लामी माशरा के प्रोग्राम आज से 30 साल पहले नहीं होते थे, आज से 30 साल पहले साल में एक प्रोग्राम बहुत बड़ी बात, अब तो हर महीने हफ्ते बल्कि आपके बेलगाम शहर को अल्लाह ने सादत दी है रोज भी कहो तो गलत नहीं है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ किसी शक्ल में इस्लाह माशरा की शक्ल जाए। और क्या सोचा जा रहा है कि भाई इसके जरिए से ये माशरा क्या बन जाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक और कर करके अमली दिखाए हुए तरीके के मुताबिक। देखिए ये सारी मेहनतें एक तरफ, उसी तरफ थोड़ा सा नजर उठाकर माशरे की तरफ देखते हैं, उसके बिगाड़ की तेजी और वो बिगाड़ता हुआ इतने तेजी से जा रहा है कि हमारी कोशिश क्यों? इस सवाल पहले इतने मेहनत नहीं होते थे, पहले इतनी मजलिसें नहीं होती थी, उसके बावजूद जो कुछ था थोड़ा बहुत था दीनदारी, अब माशरे का बिगाड़ एक तरफ जा रहा है और इस्लाह माशरे की कोशिश करने वाले उसके पीछे दौड़ रहे हैं। हाँ थोड़ी बहुत कोशिशें कामयाब है नहीं ऐसा नहीं, लेकिन जिस उम्मीद से और जिस तरीके से काम किया जा रहा है 100% कामयाबी नहीं। क्या वजह?
उसकी वजह ही नहीं। हमारे अंदर एक मर्ज पैदा हो गया है, जिस मर्ज के होते हुए कभी इस्लाह मुआशरा की बड़ी से बड़ी कोशिश कामयाब नहीं हो सकती। वो मर्ज की निशानदही और उस मर्ज को पकड़ने के लिए अल्लाह ताला ने नबी के ज़बानी कुरान करीम में आज से 1450 साल पहले बता दिया है कि जिस वक्त मुआशरे में ये मर्ज आएगा उस वक्त अभी जितनी कोशिशें हैं इससे कई गुना बढ़ जाए कोशिशें। अभी अगर 100 तंजीमें काम कर रही है इस्लामी मुआशरा पर, 100 नहीं 1000 हो जाए, 1000 नहीं 1,00,000 हो जाए, लेकिन अगर इस मर्ज की तशखीस करके उसका इलाज नहीं किया जाएगा उस वक्त तक ये सारी कोशिशें कामयाब 100% नहीं हो। अब वो मर्ज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा में सबसे पहले उस मर्ज को खत्म किया। वो मर्ज क्या? मैं इस्लाह मुआशरा के लिए बयान कर रहा हूँ, मैं इस्लाह मुआशरा का झंडा लेके खड़ा हूँ, मैं इस्लाह मुआशरा का लेबल लगा के खड़ा हूँ। अब इस्लाह मुआशरा के लिए खड़ा हूँ, अब मैं लोगों को ऐसा मत करो, वैसा मत करो, ये गलत है, वो गलत है, वो सुन्नत के खिलाफ है, वो बिदअत है, वो ये है, वो है, वो मैं क्या समझ रहा हूँ, मैं बिल्कुल इस्लाह मुआशरा के अंदर मेरे अंदर कोई खामी, दूसरों को बोलता हूँ अपनी खामी दुरुस्त, तो क्या होगा? देखने वाला सामने वाला तुझे दिख रही, तेरे आंखों के नीचे का तुझे दिखता नहीं, तेरी पेशानी तुझे दिखती, मैं वहाँ देख लेता हूँ लेकिन मेरी पेशानी पर क्या है, मुझे नजर, मेरी इंगित मुझे नजर आती, तो अब होता क्या है, मेरे उयूब मौजूद हैं, उसके बावजूद मैं इस्लाह मुआशरा के नाम पर अपने उयूब को, एक आदमी को कैंसर हुआ है, अल्लाह हमसे तो बीमार है, उनको भी शिफा दे, कैंसर हुआ है, अब वो कैंसर हुआ हुआ आदमी उठा है, एक आदमी को जो है जुकाम हुआ है, सर्दी हुई, छिक रहा है, उसको बोला अरे छिक पर तुझे सर्दी हुई, जा जल्दी कोरोना चेक करा, जमाना कर रहा है, एक आदमी का सर दर्द कर रहा है, ये कैंसर इसको हुआ है, और वो क्या बोला अरे तुझे सर दर्द कर रहा है, जल्दी ये दवाई ले, वो दवाई ले, उसको पता दवाई को लोग क्या, पागल आदमी, पहले तू तेरी बीमारी देख, बाद में दूसरे छोटी छोटी बीमारियों की तरफ देख। आज हमारे दिल के अंदर ये बीमारी पैदा हो गई है कि मेरी जिंदगी कामयाब हो गई, मैं 100% राह रास्त पर हूँ, और मैं दूसरों को इसी नियत से हुक्म दे रहा हूँ कि मैं 100% से राह रास्त, और क्या मेरी राह रास्त पर हिदायत क्या, मैंने समझ लिया कि मैं दाढ़ी रख लिया, मैंने जुब्बा पहन लिया, मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ता हूँ, मैं दीदार हो गया, दीन इसका नाम नहीं है। दीन का एक शोबा है, जरूर है, सवाब है, ये करने की चीज है, इससे इनकार नहीं, लेकिन पूरा दीन ये नहीं है। दीन क्या है? अकाइद, नंबर 2 इबादत, नंबर 3 मामलात, नंबर 4 माशरत, नंबर 5 अखलाकियात, ये 5 शोबे मिल करके दीन बनता है। अल्लाह के रसूल ने इस्लाह मुआशरा की जो मुहिम चलाई और सहाबा की जो तरबियत की, वो थे जिनके अंदर ऐसा आपस में दुश्मनी थी कि एक खानदान की दुश्मनी 400-400 साल तक चलती, बल्कि बाप मरते वक्त वसीयत करके करता था उसको छोड़ना नहीं, ऐसी लड़ाकू कौम थी। आप अलैहिस्सलाम जब आए दुनिया में बबूस हुए, उसको तालुक थी क्या, क्या हालत थी, जहालत का यह हालत था कि कोई आदमी अपने घर के अंदर किसी को दामाद देखना नहीं चाहता, गोया अपने घर अगर बेटी हो जाती फौरन गुस्से के मारे, जहालत के मारे उस जिंदा बेटी को ले जा करके गड़ा खोद करके जिंदा गर्दोद कर देता, यानी जहालत और बददीनी की आलम में, और उसी इलाके में आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने महबूस कर। एक मतलब आप अलैहिस्सलाम बच्ची से प्यार कर रहे हैं, एक सहाबी आदमी, अल्लाह के रसूल आप क्या कर रहे हैं, क्यों उनके नजदीक बच्चों को और बच्चियों को प्यार करना एकदम रजी हरकत थी, अपना अच्छे बड़े लोगों का काम का क्या कर रहे हैं, कहा कि बच्चों से प्यार कर रहा हूँ, इसलिए कि बच्चों से प्यार करना ये मेरी सुन्नत है। वो सहाबी की आंखों से आंसू जारी हो गए, वो कहने लगे अल्लाह के रसूल, मैं आपके
हाथ पर आकर के ईमान कबूल करने से पहले अपने 10 बच्चों को जिंदा दरगोर कर दिया है। कभी मैंने किसी के पेशानी पर गुस्सा नहीं, ये आनंद था उस माशरे का, उस बिगड़े हुए माशरे के अंदर कि जहां हर चीज के अंदर दो दुगलापन था, जो बड़े थे वो किसी छोटे को अपने करीब देखना नहीं चाहते थे, ऐसे माशरे में अल्लाह ताला ने भेजा, आप अली सलाम आए और 23 साल तक किसकी मेहनत की? अकाइद की मेहनत की। सबसे पहली चीज दुनिया की अकाइद। आज हमारे माशरे में इसके मुतालिक भी बहुत ज्यादा जो है कोताहियां पा रहे हैं। देखो याद रखना, अगर हमारे अकाइद कमजोर होंगे या अकाइद में गड़बड़ी होंगी, हमारा ईमान ईमान नहीं हो सकता। अगर हम अकाइद, अकाइद क्या बुनियाद है ईमान की? अल्लाह को एक मानना। अल्लाह को एक मानने का क्या मतलब? उसकी पूरी तफसील। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना रसूल मानना, उसका क्या मतलब? फरिश्तों को क्या मानना? अंबिया अलैहिस्सलाम के बारे में क्या ख्याल रखना? आसमानी किताबों के बारे में हमारी सोच क्या होनी चाहिए? ये सारी चीज का नाम अकाइद है, ये दीन की बुनियाद है। आज हमारे घरों के अंदर हम दुनिया के सिलसिले में सब चीजें बताते हैं, लेकिन इन अकाइद के बारे में हमारे बड़ों में भी कमजोरी है, जरूरत है। वो मौजू लंबा हो जाएगा अगर मैं अकाइद ही पर बोलूँ तो वक्त ना काफी हो जाएगा, इसलिए मैं इशारा कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आपको मुफ्ती साहब जैसा इमाम अता फरमाया है, वो इंशाल्लाह हर जुमा में ये पांचों चीजों पर आपके सामने बिल्कुल तशक्की बख्श तशक्की और मतलब बयान करेंगे अपनी सहूलत से। मेरे कहने का खुलासा और मतलब ये है कि ये दीन के जो 5 शोबे हैं उसमें से हमने इबादात के सिलसिले में तो काफी हद तक मेहनत हो रही है, कर रहे हैं, लेकिन ये जो 4 शोबे हैं इसमें अकाइद के अंदर भी कुछ थोड़ी बहुत मेहनत है। और अखलाकियात के सिलसिले में उलमा के बयान आप सुनते हैं, थोड़ा बहुत पता चलता है, लेकिन माशरत और मामला ये दोनों के सिलसिले में हमें पता ही। आज हम मार्केट में जाकर किसी से व्यवहार कर रहे हैं, किसी से लेन देन कर रहे हैं, तो हमने कभी पूछा किसी मुफ्ती से कि मेरा इस तरह से लेन देन करना शरीयत में जायज है? कभी नहीं पूछा, इसलिए कि हम समझते हैं इस मामले में नबी ने हमारी रहबरी ली। कई मामला ऐसे हैं जिसकी वजह से मामूली गलती की वजह से हजरत उलमाए किराम से आप पूछने जा करके मामूली गलती की वजह से वो सारा मामला सूद वाला हो जाता है। और माशर सल्लल्लाह माशरत का हाल तो इतना बुरा है, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, हमारे घरों का हाल उजड़ा हुआ है ये दो चीजों की कमी की वजह से। आज हमारे जिंदगी के अंदर इसकी बहुत बड़ी कमी है, और ये माशरत और अखलाकियात और मामला इसकी सफाई जो नबी ने हमको बता कर गए थे, आज वो ममालिक जिन ममालिक को हम बेहया कहते हैं, जिन ममालिक को हम बोलियां कहते हैं, आधा लिबास पहनने वाला कहते हैं, जिन ममालिक के सिलसिले में हमारा ये ख्याल है कि ये ममालिक जो है अपने जो है बेगैरत हैं और इनके अंदर हया और शर्म नाम की चीजें, आज उन ममालिक ने इसको थाम दिया। आप कहेंगे कि वो कैसे, आप कैसे कहते हैं? आप जाकर देखें, वो कभी ईमानदार को झूठ नहीं देते, वो कभी माशरत के अंदर धोखा नहीं देते। आज हमारे यहाँ ऐसा हो गया है कि मैंने नमाज पढ़ लिया मेरे मामला सब माफ हो गए, नहीं नहीं, आप बुखारी मुस्लिम की रिवायत मौजूद है, रियाज़ुस सालिहीन में अल्लामा रफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने उसको नकल किया है, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खादिम, इसका खादिम तुम्हारा मेरा नहीं, आप अलैहिस्सलाम का, इसका इंतकाल हो, इंतकाल होने के बाद सहाबा में चर्चा चली कि सहाबा में क्या चर्चा हुई कि ये जन्नत की किस मकाम पर है मालूम नहीं। तो आप अली सलाम के कान पर जब ये आवाज़ पड़ी तो आप अली सलाम को सलाम ने कहा वो जन्नत में चल रहा है, इसका खादिम। पूछा क्यों? कहा उसने माल गनीमत में से एक चादर के बारे में किया है। एक मामूली चादर का खियानत करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करने के लिए उसको धुलवाया, आज हमारी जिंदगी आज हाल ऐसा हुआ है गैर मुस्लिमों की जबान पर, हमारे बिरादरान वतन गैर मुस्लिम भाइयों की जबान पर क्या है? तो भाई
मुसलमान, ये तो धोखा है, ये तो झूठ बोल रहे हैं। इसकी वजह से इस्लाम बदनाम, मुसलमान तो बदनाम नहीं है। आज हम लोगों से वादा कर रहे हैं क्या कि मैं ये करूँगा वो करूँगा, लेकिन वादे के पूरा करने का जब वक्त आता है तो सबसे ज़्यादा कच्चे अगर कोई हैं तो मुसलमान। आज मार्केट में आप जा कर के देखें, आप कुछ अच्छे लोग हैं, नहीं ऐसा नहीं, मैं सबकी नफी नहीं कर रहा हूँ, हर जगह हर तबके में ऐसे लोग होते हैं, लेकिन इज्तिमाई तौर पर अगर देखा जाए, माशरे पर नज़र डाली जाए, इस मामले में हमारे अंदर बहुत कमी है। तो अल्लाह ताला कुरान करीम की शायद में क्या इरशाद फरमा रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा हतदैतुम। आ जाइए, मैं जिस मौजू से चल रहा था कि अल्लाह ताला आज इस्लाह मुआशरा की भी शक्लें चल रही, हमारे अंदर वो कौन सी बीमारी है जिस बीमारी की वजह से आज हमारा मुआशरा सुधरने को तैयार नहीं? वो बीमारी ये है, अपने आयत से तो आंख बंद है, दूसरे के आयत के लिए हमारी मजलिस गरम, हमको बहुत नजर आता। अल्लाह के रसूल ने कैसा मुआशरा बना करके दो मिसालें दर्शी देते, हजरत हमजला रज़ी अल्लाह तआला कितने बड़े जलील उल्लाह सहाबी, हजरत हमजला रज़ी अल्लाह तआला बैठे हैं, बैठते बैठते सोचते आज हम बैठते हैं ना, हमारी मजलिस होती है तो दूसरों के तस्करों के अलावा कुछ नहीं, इसका शेर उसका शेर, उसने क्या किया, उसकी नकल उतार, उसको बोल ये बोल, क्यों? ये हमारे अंदर बीमारी है। क्या बीमारी है कि भाई हम अपने आयत का कभी तस्किरा करते, हमारे आयत का तस्किरा करने वाला हमको सबसे बुरा लगता है। आज हमारी मजलिसों की लज्जत और हमारी मजलिसों की चटपट और मजा, ये गीबत है, दूसरों की बुराई है। अच्छा, उसका नतीजा ये हुआ कि उसको हमने गुनाह समझना ही छोड़ दिया। हजरत हमजला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हैं, बैठे बैठे उनके दिल में ख्याल आया कि हम आप अली इस्लाम की खिदमत में होते हैं, हमारे दिल की कैफियत ये होती है कि दुनिया किसी चीज़ की हमारे ख्याल दिल में आता नहीं है, लेकिन आपकी खिदमत और सोहबत से जब अपने घर में आते हैं, अपने बाल बच्चों में और कारोबार में लगते हैं, तो हमें आखिरत का ख्याल भी नहीं आता। मेरा इसका मतलब ये हुआ किया और घर में आकर के दुनिया की वो आके दुबलापन है। क्या है? दुबलापन। वहां जाकर तो हुजूर के पास तो याद आती है, लेकिन यहाँ याद नहीं। इसका मतलब ये है कि मुनाफिक के अंदर भी यही चीज होती है कि अंदर दूसरा और बाहर दूसरा, सामने से तो मुसलमान और अंदर से काफिर, अंदर से दुश्मन मुनाफिक। मेरे अमल में तो निफाक नजर आ रहा है। अब आप मुझे बताइए, क्या हमको कभी ये तौफीक हुई कि मैं इतना बड़ा काम कर रहा हूँ, क्या इस काम के सिलसिले में कभी तौफीक हुई कि भाई मेरा ये काम कोई रियाकारी से तो नहीं हो रहा, कहीं दिखाने के लिए तो नहीं कर रहा? अगर है, हम जायजा लेने के बाद नतीजे पर पहुंचे तो हमें उसे दुरुस्त करने की जरूरत है, वरना ये सारा किया करा जाया है, नेकी कर दरिया में डाल। हजरत हमजला का ख्याल क्या आया? मैं मुनाफिक हुआ और आज हमारे क्या मतलब उन्हें हो वो हमारा वो फलां मुनाफिक चले, वो यहाँ एक बात बोलते वहाँ एक बात, कभी अपने ऊपर भी ख्याल गया? कभी नहीं गया। क्यों नहीं गया? इसलिए हमारे अंदर बीमारी है। यही बीमारी को दूर करने के लिए अल्लाह ने कुरान करीम की आयत में इशारा किया, अगर ये बीमारी हमारे मुआशरे से खत्म हो जाए, कभी मुआशरा किसको कहते हैं? आप मैं ये सारी पब्लिक मिलकर एक मुआशरा बने, अब हर आदमी अपनी गलती दुरुस्त करेगा, मुआशरा गंदा रहेगा? हर आदमी अपनी फिक्र करके बुराई को ख़त्म करेगा, अपने अंदर जो खामियां हैं, अपने अंदर जो गंदगियां हैं उसको ख़त्म करेगा, क्या मुआशरा गंदा रहेगा? हर आदमी अपने घर को साफ करे तो मुआशरा गंदा रहेगा? आप अलैहिस्सलाम के सहाबा की कैसी तरह है? हमजला को शुबा हो गए, कहाँ गए? किसके पास? मेरे हजरत अबू बकर सिद्दीक। अबू बकर, मेरे दिल में एक बात आई। क्या बात है? और हमारे दिल में क्या बात आती है? ऐसा पहले बीबर, उसके ऊपर बहुतान, उसकी बुराई, यही हमारे दिल में आती है और यही हमारे चर्चा का मौजू है। मैं किसी को इशारा नहीं कर, मेरी खुद की हालत ऐसी है, मैं भी बीमार हूँ, आप भी बीमार हैं, हम सब मिल करके अपनी बीमारी के बारे में सोच रहे हैं। उसके बाद
गए प्रभु भक्त को, अब वो परिस्थिति के लिए कह रहा हूँ हाँ हाँ यार मेरे अंदर तो लिखा गया तो जाके इलाज नहीं, मेरे अंदर भी ऐसा ही है यार, मैं हुजूर के पास रहता हूँ तो मेरी कैफियत अलग रहती है और यहाँ आता हूँ चलो अल्लाह आप अली सलाम के पास जाकर क्या पूछ रहे हैं कि हम मुनाफिक हो गए, चीखते चिल्लाते जा रहे हैं रो रहे हैं अंजला मुनाफिक हो गया अंजला मुनाफिक हो गया, हुजूर ने पूछा क्या हुआ, आपके पास रहता हूँ तो मेरी कैफियत अलग, घर में जाता हूँ तो अलग, गोया कि मेरे अंदर निफाक है। आप अली सलाम ने वक्त वक्त की बात होती है, हर वक्त अगर ऐसी कैफियत रहे तो फरिश्ते भी तुमसे बिस्तरों में मुलाकात जैसी आज आप बयान सुन रहे हैं, इस बयान की वजह से जो कैफियत पैदा होगी हर वक्त 24 घंटे ये बाकी दिल की कैफियत बदलते रहे, इसीलिए उसको कल्ब कहा जाता है, माने उलट उलट होने वाला, अरबी में कल्ब कहा जाता है, छोटे काफ में नहीं, छोटे काफ से कहेंगे तो कुत्ता हो अब एक और मिसाल देकर मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ, वक्त पूरा हो गया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जरिए हुजूर के ज़माने में आप सबकी नमाज जनाजा पढ़ा करते, लेकिन एक मरतबा मुनाफिकी और सरदार अब्दुल्ला मुंबई की नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए आप खड़े हो, जो उमर सामने गए अल्लाह के रसूल किसकी तुम नमाज जनाजा पढ़ा है ये मुनाफिक है, आयत नाज़िल अल्लाह के रसूल अगर आप इस पर 70 बार के नमाज जनाजा पढ़ेंगे तभी बस, आप अली सलाम ने कहा अगर 70 की कैद पक्की होती तो मैं 70 बार पढ़ा कर उसको माफ करवा देता अल्लाह के सामने, इतनी मोहब्बत थी अपने उम्मत से। उसके बाद आप अली सलाम ने दस्तूर क्या था इसी का इंतकाल हुआ, पता चला कि वो मुसलमान है, आप अली सलाम मदीना में मौजूद होकर उसके जनाजे में नहीं गए, समझा जाता था कि ये गोया के उस वक्त के अंदर इतने मुनाफिकी के गिरोह में भी सहाबा में किसी को इल्म नहीं था, चर्चा आज बात कुछ नहीं बतंगड़ जा रहा है तो चर्चा अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरने के वक्त समझ लो तब तक नहीं, अब अल्लाह के रसूल का दौर चला गया, आपके एक साहब हजरत हुज़ैफ़ा ने उनके कान में बता दिया ये आपके जाने के बाद हजरत हुज़ैफ़ा जिसके जनाजे पहुँचे तो समझते मुसलमान हजरत उमर एक भी कौन जिनको अल्लाह के रसूल ने कहा मेरे बाद अगर नबी होता तो उमर होता, हुज़ैफ़ा बिन यमान को क्या पूछते हैं ए हुज़ैफ़ा वो मुनाफिकीन की जो लिस्ट लगी हुई है उसमें उमर का नाम तो नहीं, उमर जैसे जलीलुल कदर जिसको जन्नत की पछाड़ मिल चुकी है दुनिया में उसको ये डर कि मैं मुनाफिकीन के लिस्ट में, आज हम दुनिया में अमल कर रहे हैं कितनी रियाकारी उससे भरा हुआ है, कितनी शोहरत चाहता है, जहाँ शोहरत नहीं वहाँ इंसान कभी कुछ काम करता नहीं है, तो क्या ये अमल के ऊपर हमारे पास गारंटी है कि ये अमल हमें नजात दे, अल्लाह सुभान व तआला हमें अपनी जो है महासभा करने की तौफीक नसीब फरमाए, हम सब मिलकर के बैठे ठंडे दिल, देखो अगर आखिरत की कामयाबी चाहते हैं हमें आखिरत की कामयाबी के लिए वक्त निकाल कर अपनी जिंदगी के रुख को सही करना है, अखलाकियात इबादत मामला मुआशरत और जो है अकाई ये चीज़ें जो 5 मैंने बताई इनको हमें दुरुस्त करना है, इसकी फिक्र जब तक नहीं लेंगे हम कामिल मुसलमान बनने वाले नहीं, हमारा माशरा सुधरने वाला नहीं, हर आदमी अपनी फिक्र करे, अपनी फिक्र जब करेगा तो उसका असर सामने वाले पर खुद ब खुद होगा, अल्लाह सुभान व तआला हम सबको अपनी इस्लाह करने की तौफीक नसीब फरमाए, आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।